अभी हम ये हमारे पास एक बॉक्स है, कंटेनर है। हम ईजीएस्ट मेथड यूज़ करेंगे इस एवेपोरेटिव कूलिंग मशीन को बनाने के लिए। और ये हमारे पास एक 3 एम्पेयर का 12 वोल्ट 3.6 एम्पेयर का ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक हाई स्पीड फ़ैन है। इस फ़ैन को हम इसमें फिट करेंगे एक साइड पे, और इसके अंदर इसको ह्यूमिडिफायर को लगाएंगे, पीजोइलेक्ट्रिक ह्यूमिडिफायर को। और यहाँ पे नीचे हम इसके डक्ट्स बनाएंगे, जहाँ से जो हाई स्पीड एयर है वो जब नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करेगी तो वो यहाँ से पहले एयर को सक इन करेगी, और वो जो एयर है, सक इन हुई एयर, वो अपने साथ एटोमाइज्ड पार्टिकल्स को, वाटर पार्टिकल्स को लेकर ऊपर सक इन हो जाएगी मेन स्ट्रीम एयर के अंदर, हाई स्पीड एयर के अंदर, और वहाँ पे एवापोरेशन होगी इसकी हाई स्पीड के साथ, और ये इसकी कूलिंग इन्हांस करेगी। तो इसको पहले हम इसका लेआउट बनाएंगे। In this place with the help of hot glue gun or zip ties. On the other side, I will make another hole that will deliver air to this side. अभी ये हमने एक फ़ैन इसके सामने लगा लिया, और ये 3 एम्पेयर का फ़ैन है, 3.3 एम्पेयर का 36 वाट, और वो हाई स्पीड फ़ैन है। और इसको ये है कि क्योंकि वेट इस साइड से ज़्यादा हो गया है, हमें इसको फ्रंट साइड से टाई अप करना पड़ेगा, यहाँ पे होल्ड करना पड़ेगा। और इसके अंदर हम अपना एटमाइज़र लगाएंगे, फिट करेंगे, और इसको पावर सप्लाई दे के फिर हम देखते हैं कि क्या रिजल्ट करता है। हॉट ग्लू को यूज़ करके हमने इसको सेंटर में एडजस्ट फिट कर दिए अपने एटमाइज़र को, और अब इसको हम प्रॉपरली किसी प्लेस पे होल्ड करते हैं।